गाइस मैं चाहती हूँ मेरी कैट लीश ट्रेन हो जाए, दूसरी बिल्लियों की तरह मेरे साथ होटल में खाना खाने चले। हर बार लीश पहनाते ही बैठ जाते हैं। उनको सुबह शाम लीश ट्रेनिंग करवा रही हूँ, ट्रेनिंग के नाम पे नेवला चाल चल के आ जाते हैं। ये कैट्स इतने ज्यादा इंडोर हैं, गैलरी में दिन भर की 10 मिनट की वॉक इनके लिए वर्ल्ड टूर है। मैंने कहीं पढ़ा था 24 घंटे लीश लगा के छोड़ दो अपने बिल्ले को, दोनों उठे ही नहीं अपनी जगह से। इतनी सस्ती चॉइसेस है इनके, झाड़ू की सीख में खुश हो जाता है। पिछले 1.5 घंटे से ऐसे ही मारा पड़ा है। बचपन में हेलो वाला ट्रिक सिखाया था, उसके बाद लर्निंग कैपेसिटी हो गई इन दोनों की खत्म। ट्रीट पूरा चाट के खत्म कर देते हैं और सीखते हैं नहीं कुछ। प्लीज कुछ आइडिया दो अगर किसी को पता है कैसे ट्रेन करना है इनको।